how many of you are already doing webinars? Me. Okay. No. Who else not is for sales, but we're doing. No, I'm doing. No, for whatever reason, sale, getting customer, sharing knowledge. Kapil Goyal is doing. Yeah, I'm doing. Jawaharlal Nehru, I'm doing. Okay, so what are the challenges here? Not the meeting. These are webinar. Not with your office meeting or anything. These are the webinars regular. Not attending. Naginder not attending. It's about doing. You are organizing or you are other. तो व्हाट आर द चैलेंजेस कुछ लोगों से मैं सुनना चाहूंगा जिन्होंने किया है उनको क्या क्या चैलेंजेस आ रहे हैं सो दैट अगर मैंने इसमें नहीं एड्रेस किया तो दैट विल हेल्प मी मैं बताऊं या या गो अहेड सी आई हैव डन रिसेंटली वन वेबिनार वेयर इट वाज वन टू वन डिस्कशन इंटरव्यू सॉर्ट ऑफ थिंग ऑन वन पर्टिकुलर टॉपिक रिलेटेड टू बिजनेस सो माय चैलेंज वाज फर्स्ट ऑफ ऑल how to market that because we need people and luckily I used my LinkedIn and Facebook profile and then I got it but it was very difficult to convey to the people so that was one challenge that I faced and second was when you are interacting with the people like we have been interacting with all the participants but when it comes to too many participation then it is difficult to interact and then it's difficult to get one to one solution to everyone okay good interaction with the crowd right yes good points anybody else would like to share yes sir I would like to say something as rightly said by our friend just a minute back getting audience is definitely a challenge but another thing is that when we get people into some session getting them into the learning mode and accepting us as a thought leader requires a lot of traction first of all for example aapka jaise linkedin profile hai recommendations hai kabhi kabhi lagta hai ki jab tak itna suresh sir jaisa lamba choda acha ऑथेंटिक प्रोफाइल नहीं बन जाएगा तब तक वेबिनार नहीं करना चाहिए ऐसे लगता है ओके गुड पॉइंट योगेश गुड वेरी गुड पॉइंट एक्चुअली एनी अदर पर्सन जवाहर विपुल यस विपुल सर आई इंटेंड टू टेक दिस वेबिनार अप एंड दिस इज व्हाट आई वांट टू डू फॉर गवर्नमेंट बिजनेस in pharmaceutical of course the same challenge like what has been just stated how to market it that's the challenge which I feel but I think with LinkedIn there's quite a possibility I would be able to get the desired people because this is one industry pharmaceutical healthcare is an industry which is going to benefit most from this pandemic basically so that's okay. I want to take up but this this is one factor how to get the relevant clients that's okay. The thing which is a hold back Deepak Gurwara do you have any challenges sir means require more interactive actually and to be presentable Deepak Gurwara said to be more presentable तो मोर ऑर लेस जो योगेश ने बोला वही पॉइंट है सर कैन आई ऐड समथिंग दिस इज कपिल गोयल हां कपिल बोलो सर आई फील दैट द वेबिनार रिक्वायर्स अ चेंज इन माइंडसेट ऑफ द पार्टिसिपेंट्स बिकॉज़ बिफोर कोविड द पर्संस वुड लाइक टू मीट द मेंबर्स और द सेल्स गाइस टू क्लोज एनी डील्स but in webinars sometimes they feel that personal interaction is missing so how to change that mindset and how to take their confidence is a challenge all right take it jawahar the challenge jawahar go ahead I'm noting I face two challenges mainly yeah one is people have bandwidth issue so connectivity is an issue especially with people in rural areas right and second is very difficult
difficult to make people behave properly. Well, I am not able to behave properly sometimes, honestly speaking. But there is a lot of problem when you deal with random people. Okay. These are two problems. आपको उसके बीच में इम्प्लिसिट ब्रांडिंग भी करनी जरूरी थी, सिर्फ वन साइडेड नहीं होना चाहिए. वो मुझे मतलब बहुत ज्यादा समझ नहीं आया इसको कैसे करते हैं और वो क्या चीज होती है. क्या बोला उन्होंने? की इम्प्लिसिट ब्रांडिंग करनी थी अपनी वेबिनार के बीच में, एक घंटे के बीच में अपनी ब्रांडिंग मुझे करनी चाहिए थी वेबिनार के बीच में एट सर्टेन प्लेसेस सर्टेन पॉइंट्स ऑफ टाइम. ओके, इसको इसको बोलते हैं हम लोग ऑन द राइट ईटीआर. ओके, ऑलराइट. सो दैट चैलेंज आई कुड नॉट अंडरस्टैंड व्हेन व्हेन यू ऑन द राइट. तो आपने जैसे मेरा नो कॉस्ट मार्केटिंग अटेंड किया था. जी जी. तो उसमें मैं परमिशन लेता हूं, इज इट ओके इफ आई टेल लिटिल बिट अबाउट माय सेल्फ? यस. तो फिर मैं बताता हूँ, आई वाज बोर्न इन ए रिफ्यूजी कैंप, आई वाज फेल्ड इन क्लास टू, देन प्रेसिडेंशियल अवार्ड, आईपीओ, सर्टिफिकेशन. सो थोड़ा बहुत पांच छह स्लाइड है. तो इसको बोलते हैं अर्न द राइट. व्हाई शुड यू लिसन टू मी? आप मुझे क्यों सुनो? तो एवरी ट्रेनर, हम ट्रेन द ट्रेनर में सिखाते हैं. एंड गुड पॉइंट यू हैव मेड, इसमें भी मैं वो एड कर दूंगा अपने आगे वाला जब दोबारा करूंगा. यू शुड इंक्लूड दिस दैट व्हाई शुड पीपल लिसन टू यू. Your credential, like you say, I'm a gold medalist. So it increases authority. Anna? So, anyone else? Sir, मैं कुछ बोलना चाहती हूँ. डॉक्टर गीता सर, वेबिनार में आपसे सीखना चाहती हूँ. एक्चुअली इसीलिए मैंने ये रजिस्ट्रेशन किया था. मैं एक ट्रेनर हूँ और हमारा ऑन साइट और क्लासरूम ट्रेनिंग होता है जो कम्प्लीटली बंद है अभी. तो मैं इसके थ्रू अगर कुछ कर सकूं तो इनकम जनरेट कर सकूं तो आपकी कृपा होगी सर, सिखा दीजिए. 10% लूंगा. कोई बात नहीं सर, 50% में तो कुछ नहीं आ रहा है मुझे तो. अभी कुछ कहना चाहूंगा. आई हैव ए इश्यू. आई वांट, आई हैव ए इश्यू दैट टू मेंटेन द इंटरेस्ट ऑफ द ऑडियंस इज ए प्रॉब्लम. Okay, all right. Very good point, Dr. Vardhan. Thank you. Next, Alok, kuch kar rahe? Yeah, sir, my issue is to maintain the interest of the audience. Is it problem? Maintain the issue, na? Same thing. Yeah. Maintain the interest. Sir, wo point Alok ka tha, Dr. Vardhan ne to bola hi nahi abhi tak. Dr. Vardhan is about to speak now. Haan, sir. Please speak. Actually, webinar is a must for me at this point of time. Because abhi on offline consultations to nahi hai, so I have to earn something from doing webinars. So uske liye interesting aur aapke jaisa kaise bolo, wo aap sikha dijiyega. Obviously, the challenge is how to get the participants. So largely, okay. It's also depend upon your own branding. But apart from that, you know how to get as much as the participants. Okay. Any other question? बहुत सारे नए ऐसे question आए हैं जो मेरे slides में नहीं थे, इसलिए मैंने ये पूछा था कि वो भी cover ही कर जाऊँ मैं और आगे के लिए डाल दूँगा उनको. तो मैं हमेशा कहता हूँ, as a trainer always. Sir, can I? एक second धर्मेंद्र, always as a trainer mind that सामने जो आपके लोग बैठे हैं वहाँ बहुत सारी brilliance छुपी हुई है, उसको भी आपने निकालना है बाहर. ये हमेशा ध्यान रखना है. Yes, Dharmendra, go ahead. Sir, basically we might face three challenges. One is the pre-webinars, that is to bring in the attendees. Marketing. Yeah. So during the webinar, how to keep the audience engaged. Yeah. And the post-webinar is the integration part of various apps to use. Okay. So these would be the three major concerns for anyone. Okay, fine. Okay, thank you, sir. All right. Anyone else? Pawan, you've been doing webinars. Any challenges you faced, which I can address here? Hello. Yeah. Sir Rajesh Saxena. Ha, Rajesh, boliye. Sir, language problem is there. Sir, nobody is visible in talking in English. So webinar is not successful in that case. मतलब आप हिंदी में कंफर्टेबल हो? नो, सम ऑडियंस इज नॉट कंफर्टेबल. वी हैव गिवन सम लिंक टू माय कोलीग्स
and they are not comfortable because your webinar is in English and they are from village backgrounds, so they are not interested in that. They need knowledge. आपका question problem Hindi से या English से? सर मेरी प्रॉब्लम नहीं है, my colleagues are in problem is totally in English, so they don't understand all the things which are you teaching. Okay, so language problem है, Hindi में भी problem है, English में भी problem है उनको. No, Hindi's problem is okay. Hindi is okay ना? They are from UP backgrounds. Okay, fine, ठीक है, चलें आगे चलें अब. Okay sir. Pawan, you have any? हाँ सर, चैलेंजेस सिर्फ ये है कि अपनी टारगेट मार्केट क्या है. मेरा जो जो काम हो रहा है वो मैं सिर्फ ओपन मार्केट में दे रहा हूँ ऑन एजुकेशन एंड अंदर जो मेरे को चाहिए वो टारगेट सेगमेंट एक तो वो है जो इंश्योरेंस इंडस्ट्री से बिलोंग नहीं करती फॉर विच द प्रोग्राम इज. उसमें कई लोग ऐसे भी हैं जो ये देखते हैं कि यार ये क्या कर रहा है. तो ऐसे लोग आ रहे हैं इंश्योरेंस के अंदर कि जो ऑलरेडी इंश्योरेंस में हैं, वो कई बार ऐसी चीजें भी पूछ लेते हैं कि जो मतलब नए लोगों के सामने ठीक नहीं लगती. तो मैं उन जैसे क्वेश्चंस को कैसे हैंडल करना है, या तो उनको अलग से बात करें या उनसे बोलें कि ये लीडरशिप प्रोग्राम का एक अलग मॉडल है, या उससे में रहते रहते उनको किस तरह से कन्विंस कर सकते हैं कि ठीक है, मतलब सिंस दे आर द रॉन्ग टारगेट. मेरे को वेपल अपने को म्यूट कर लो यार, प्लीज मेंटेन दिस बटन. ओके पवन, गॉट योर क्वेश्चन करेक्ट. टारगेट ऑडियंस इज अ लिटिल बिट ऑफ गेटिंग कंफ्यूज्ड. ओके, सो लेट्स गो टू द सेलिंग थ्रू वेबिनार्स. राइट, वन पर्पस, नाउ लेट्स गो टू द पर्पस. वन पर्पस इज टू गेट मोर क्लाइंट्स. आपका पर्पज है, पवन का पर्पज है कि अपने इंश्योरेंस के उसको एडवाइजर चाहिए. किसी का, सीए का, सुमित कंसल का पर्पज हो सकता है कि मुझे अपने लॉयर के लिए, अपनी सर्विसेज के लिए क्लाइंट चाहिए. राइट, और तीसरा पर्पज हो सकता है दोनों चाहिए, कि क्लाइंट भी चाहिए और वेबिनार से कमाना भी है मेरे को. तो मैंने जब वेबिनार शुरू किया तो ऑनलाइन, ऑफलाइन से मैं ऑनलाइन आया. पहला तो चैलेंज ये था कि स्क्रीन के सामने बोलो कोई है ही नहीं. Now, there are two modes. ये भी मुझे पता नहीं था पहले, एक दो महीने पहले, दो महीने से पहले मुझे ये नहीं पता था कि there are two modes, webinar mode and meeting mode. अभी जो आप लोग कर रहे हो मेरे से बात, प्लीज सबको एक बार म्यूट कर दीजिए, बहुत नॉइज हो रहा है ताकि क्लैरिटी नहीं हो रहा है. ओके, थैंक यू, आई विल म्यूट एवरीवन. ओके, तो एक ये सबसे बड़ा चैलेंज है. दो मेरा कुछ ग्राउंड वर्क हुआ था, मैं स्टेज पे कंफर्टेबल था, वीडियो बनाता था तो कैमरे के सामने कंफर्टेबल था. लेकिन इधर ये एक मन में ख्याल होना कि सामने 300 ऑडियंस है और ना मैं उनको देख पा रहा हूँ, है ना. तो एक सॉल्यूशन ये है हमेशा कि कोल्ड ऑडियंस में, नाउ नोट इट डाउन, कोल्ड ऑडियंस जिसको आप जानते नहीं हो, आप वेबिनार मोड में करेंगे, नॉट इन द मीटिंग मोड. अगर मीटिंग मोड में करेंगे तो आप अपनी वेबिनार, इसकी मीटिंग की सेटिंग में अनम्यूट करने का राइट उनको नहीं देंगे, और आप चाहें तो उनके वीडियोस भी ऑफ रख सकते हैं अगर वो भी डिस्ट्रैक्ट, पर वीडियो ऑन रख सकते हैं. अनम्यूट आप जब करना चाहेंगे, जिसको करना चाहेंगे उसी को ही करेंगे. तो बहुत से, कैन यू रिपीट इट अगेन प्लीज. हाँ, देयर आर टू मोड्स ऑफ डूइंग वेबिनार. वन इज मीटिंग मोड वेयर एवरीबॉडी हैज गॉट देयर वीडियो थंबनेल, जो आप अभी इस मीटिंग मोड में हो अभी आप, बट एवरीबॉडी कैन स्पीक. नाउ इसमें एज ए होस्ट आपके पास ये राइट होता है कि आप सबको म्यूट कर दें और किसी को भी राइट ना देंगे, वो अपने आप को अनम्यूट. वेबिनार स्ट्रेटेजी क्या है, नो योर अटेंडीज. नाउ यहाँ पे आता है टारगेट ऑडियंस का सवाल. टारगेट ऑडियंस में जैसे अगर रेवेन्यू को आपको करना है खाली, और उसमें कुछ जेनरिक सिखा रहे हैं, जैसे मैं सेल्स सिखाता हूँ या यू नो एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर सिखा रहे हैं या डबल योर प्रॉफिट सिखा रहे हैं, तो आपके सारे एंटरप्रेन्योर्स एक वास्ट ऑडियंस हो जाता है आपका. तो वो टारगेट ऑडियंस आपको अगर क्लियर हो, कुछ लोग का निश है उसको मैं कवर करूंगा इन फेसबुक. फेसबुक एडवर्टाइजमेंट इज मोस्ट इफेक्टिव वे ऑफ गेटिंग क्राउड फॉर योर वेबिनार्स और सेमिनार ऑनलाइन. तो शुरू के जो मैंने 5-6 किए, माय फर्स्ट 3-4 लाख रुपीज वाज नो कॉस्ट मार्केटिंग. मेरे सारे तजुर्बा, नेटवर्क,
23 व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक, लिंक्डइन, इसमें से आ गए। उसके बाद हमने फेसबुक पे एडवर्टाइजमेंट शुरू किया, वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा एक स्लाइड। तो फेसबुक पे मेरा खर्चा आ रहा है अभी ₹15 पर रजिस्ट्रेशन। और एक और फैक्ट सामने आया कि शुरू में अगर 200 रजिस्ट्रेशन आ रही थी तो 100 लोग आ रहे थे। और ये हमारा ऑफलाइन में भी होता था कि अगर हम कोई फ्री इवेंट करते थे तो 100 लोग रजिस्टर करते थे, 50 आते थे, और पेड में 90 आते थे, 10 लोग फिर भी कोई इमरजेंसी की वजह से छूट गए, कोई इमरजेंसी मेडिकल पड़ गई, नहीं आए। दिस इज द होल स्टैटिस्टिक्स ऑफ अवर एक्सपीरियंस। अब ये हो गया क्योंकि वेबिनार इतने हो रहे हैं तो ये परसेंटेज हम लोगों के सिस्टम से 3 मेल जाते हैं, एक रजिस्ट्रेशन पे, एक दिन पहले, एक एक घंटा पहले। विक्रांत 15 पर फ्री रजिस्ट्रेशन, पेड करेंगे तो ज्यादा आएगा क्योंकि लोग समझते हैं जब ये फ्री है तो ₹15 कॉस्ट आती है, अगर पेड पे हम जाएंगे तो ₹50 तक जाके पर रजिस्ट्रेशन कॉस्ट आएगी फेसबुक पे। तो अभी फिलहाल इक्वेशन ये बन रहा है हमारा, और ये फनल सिस्टम में बताऊंगा कि फ्री क्यों करो। अगर मैं इसकी कीमत रख दूं ₹500, तो यही जो मेरी 1500 रजिस्ट्रेशन आ रही है और 500 लोग आ रहे हैं, इट विल फॉल डाउन टू 500 और कॉस्ट भी बढ़ जाएगी, फिर वो ₹50, ₹100 कॉस्ट हो जाएगी। तो फ्री में लाना लोगों को आसान लगता है, और वही उनको मुश्किल भी होता है कि छोड़ो यार दूसरा कर लेते हैं, सुरेश जी का छोड़ो, आज सुभाष केडिया का कर लेते हैं, पवन का कर लेते हैं, भूल भी जाते हैं, तो वो रजिस्ट्रेशन कोई भी करता है। लेकिन एडवांटेज आपको ये मिलता है, आपको डेटा आ गया। अब मेरे पास 25,000 लोग का डेटा आ गया जिन्होंने रजिस्टर किया। अब जो मैं 5,000 लोग का वेबिनार कर रहा हूँ, 4 जून को, मैं एक पैसा नहीं कर दूंगा। और टॉपिक ऐसा रखा है रिसेशन प्रूफ बिजनेस कि मुझे पक्का है कि उस 25,000 में 5,000 तो मेरे लिए मामूली बात है, उल्टा कुछ लोग यूट्यूब पे जाएंगे देखने, उनको एंट्री नहीं मिलेगा इधर। तो वो एक डेटा कलेक्शन मेरा अभी लाइफ टाइम एसेट बन गया है। उनको कुछ भी ऑफर करूं, आपका कोर्स उनको रिकमेंड करूं, तो आई कैन यूज दैट डेटा फॉर एनी फ्यूचर मार्केटिंग। आई हैव देयर मोबाइल नंबर, आई हैव देयर ईमेल आईडीज। हु विल बी अटेंडिंग, सो दिस इज ऑल अबाउट योर टारगेट ऑडियंस। व्हाट चैलेंजेस प्रॉब्लम आर दे आर फेसिंग। तो जैसे मैंने बनाया रिसेशन प्रूफ बिजनेस का, सेल्स बड़ा एक कॉमन टॉपिक है, नो कॉस्ट मार्केटिंग, लॉट ऑफ लोग अट्रैक्ट होते हैं कि यार ये सीखते हैं कि बगैर पैसा लगाए मार्केटिंग कैसे हो। व्हाट आर देयर गोल्स, सो बहुत सारे मैंने उसमें शुरू के जब 20,000 लोगों से मैंने एक क्वेश्चन पूछा था, व्हाट इज योर बिगेस्ट चैलेंज इन क्लोजिंग द सेल, तो मुझे बहुत सारा डेटा मिल गया कि मैं अगले कोर्सेज किस हिसाब से डिजाइन करूँ सेल्स के सामने, जो मुझे नहीं पता था। ये मैंने खुद करके आज स्लाइड बनाई, अभी भी मुझे 10 चीजें नई आप लोगों ने सिखा दी जिसके ऊपर जो आपके चैलेंजेस हैं जो मुझे पता नहीं थे, तो वो मुझे एड्रेस करने हैं उसके अंदर। एक स्ट्रॉन्ग स्क्रिप्ट लिखना बहुत जरूरी है, मेरा सारा कुछ इसके ऊपर लिखा, पूरा का पूरा जितने कोर्सेज हैं अभी मेरे टेबल पे सामने 1200 पेजेस पड़े हैं, जितने मैंने ट्रेन द ट्रेनर, टेडेक्स मास्टरी, सब कुछ लिखा हुआ है, और 2 किताबें लिखी हुई है उसके ऊपर। तो लिखते रहना स्क्रिप्ट बहुत जरूरी है आपको। और कुछ ब्रांडिंग कोलेटरल, अपना लोगो वोगो बनाना और क्रिएटिव बनाना, विच इज वेरी इजी पार्ट ऑफ इट। ऑप्टिमाइज फॉर मोबाइल है, यानी आजकल सारे वेबिनार ऑप्टिमाइज फॉर मोबाइल हैं, सो ये बहुत जरूरी पॉइंट है। नाउ फ्री में जब हम लाते हैं ना, तो फ्री वाला भी लोग ऐसे नहीं समझेंगे टाइम वेस्ट हुआ, तो उधर भी 10x वैल्यू देनी है एज ए ट्रेनर, एज ए बिजनेसमैन, एज ए सर्विस प्रोवाइडर, एज ए प्रोडक्ट प्रोवाइडर। मैं हमेशा कहता हूं कि जब आप इस ऑथेंटिसिटी और इस ऑनेस्टी के साथ जाएंगे बेचने, कि मेरे प्रोडक्ट की 10x वैल्यू है, जो मैंने आज 1 साल का ऑफर किया, मुझे पता है कि ये 2-3 साल बाद लोग 10 लाख रुपए देंगे इसके, लोग मुझे 15 लाख रुपए देंगे, और आज बाजार में जो मेरे से पुराने ट्रेनर है उनको दे के भी आ रहे हैं इससे आधे सीखने के लिए, इससे आधा सीखने के लिए। तो वैल्यू का जब मेरे को क्लियर है तो मुझे टेंशन नहीं है, जब वैल्यू मिल जाएगी तो ये लोग ब्रांड आज मेरे पास 100 टेस्टिमोनियल क्यों है, हर 1-to-1 में मुझे एक वीडियो मिलता है कि आदमी को लगता है यार मजा आ गया करके, तो दिस हैज टू बी वेरी क्लियर। कुछ एक हेल्प चाहिए तो 2-3 लोग का टीम होना बहुत जरूरी है, जैसे मेरे साथ हमेशा वेबिनार में कुमार सौरभ, अभी तक उसने एक भी मिस नहीं किया, 25-30 मैं कर चुका हूँ, सब में कुमार सौरभ साथ में होता है और सुशील राजपूत होता है,
तो कुछ ना कुछ उनसे मुझे मदद चाहिए होती है जो मैं कराता हूँ, कुछ क्वेश्चंस ऐसे पूछने होते हैं, भाई कुमार तुमने कम्युनिटी से कितना बनाया, तो वो जवाब देता है 1.5 लाख, कभी मेरा यहाँ से पेमेंट लिंक डलना बंद हो जाता है, फ्रीज हो जाता है, तो वो डाल देता है वहां से मेरा फोन नंबर। कई लोगों को मैं तजुर्बा के प्रमोट करता हूँ उसमें, भाई दीपिका को करता हूँ, संजय वर्मा को करता हूँ, तो उनके नंबर ये लोग डालते रहते हैं, इनको बता रखा आज मैं इसको प्रमोट करूंगा भाई इसका नंबर डाल देना, सुमिता को करूंगा सुमिता का नंबर डाल, तो दो चार तजुर्बा मेंबर कहीं मैं जहां जहां मौका लगता है उनको प्रमोट करते रहते हैं, तो उनके नंबर ये लोग बीच में बताते रहते। टॉपिक नाउ इस पे ध्यान दें कि व्हाट इज द हॉट टॉपिक, व्हाट, अब आपको आप कहोगे मेरा तो पैशन है ये कि मैं शायरी बढ़िया करता हूं, पर क्या शायरी के लिए लोग पैसा देंगे? कल शरण पांडे हैं इस पे आज, तो उनके बहुत अच्छे अच्छे उन्होंने भेजे, वो शायरी बढ़िया करते हैं, बट विल पीपल पे यू फॉर शायरी और व्हाट पीपल पे यू फॉर, तो थोड़ा सा उसका रिसर्च करना। नॉर्मली जो मैंने रिसर्च किया, तीन चीज के लिए लोग पैसे देते हैं। नंबर वन है हाउ टू मेक मनी, इसके अंदर सेल्स आ गया, इसके अंदर आपका वॉट एवर यू कैन कनेक्ट विद पीपल मेकिंग मोर मनी, रिसेशन प्रूफ बिजनेस इज ऑल्सो मेकिंग मनी, तो नंबर वन ऑन द चार्ट इज दिस, जिसके लिए लोगों को पैसा एक मिनट में निकालते हैं, कर्जा लेके भी आते हैं, ज्वेलरी बेच के भी आते हैं, इफ दे अंडरस्टैंड कि इससे मेरे पैसे बने। हेल्थ, वेट लॉस, डायबिटीज रिवर्सल, 25 माइक्रोनिशेस के अंदर निकल सकती हैं, 25 माइक्रोनिशेस के अंदर से निकल सकती है। मेकिंग मनी में सेल्स हो गया, वेबिनार के थ्रू पैसा कैसे बनाओ, यू नो डॉक्टर रिंकी एनर्जी से अपना मनी अट्रैक्ट कैसे करो लाइफ में, तो यू नो ऑल दीज थिंग्स कैन अट्रैक्ट पीपल। थर्ड थिंग इज रिलेशनशिप। नाउ मेरे पास सरप्राइजिंगली 4 लाइफ कोचिंग के केसेस है, चारों का प्रॉब्लम डाइवोर्स का चल रहा, क्योंकि लिंक्डइन पे मेरा सर्टिफिकेट लगा हुआ है, मैं उसको प्रमोट नहीं करता, पर ओवरऑल पूरा क्रेडेंशियल देके 111 टेस्टिमोनियल है बंदे के, 42 साल का तजुर्बा है, तो इससे जरूर मेरा हल मिल जाएगा, सो पीपल पेड मी फॉर दैट। सो दीज आर द 3 सब्जेक्ट, इसके अराउंड आपने निश और माइक्रो निश बनाया। So how do you design your program? What problem do you want to solve? सबसे पहला सवाल आपने उसके ऊपर लिखना, मुझे प्रॉब्लम सेल्स का सॉल्व करना है, पैसे बनाने का सॉल्व करना है, वेट का करना है, बीमारी का करना है, किस चीज का प्रॉब्लम मैंने हल करना है, एंड हाउ डू यू प्लान टू सॉल्व इट, स्पेलिंग एरर है प्लीज फॉरगेट, सो एंड योर निश, निश क्या, माइक्रो निश में जाओ, गो इन टू माइक्रो निश। अगर मेकिंग मनी है तो वेबिनार से मैं पैसा बनाना है, सेल्स से पैसा बनाना है, या प्रॉफिट डबल करना है कुछ स्ट्रेटजी से, टैक्स सेव करके पैसा बचाना है, वॉट एवर योर माइक्रो निश, उसका प्रैक्टिस, जैसे हम लोग इसको करने से कम लो कॉस्ट मार्केटिंग का कुमार, मैंने और सुशील ने 3-4 प्रैक्टिस की थी, तो पब्लिक के सामने जाके बुरी तरह फेल होने से अच्छा है कि अपने 4-5-6 लोगों के सामने प्रैक्टिस करो, जैसे हर दवाई का पहले एनिमल ट्रायल होता है, फिर पब्लिक के सामने ट्रायल होता है। आई एम ए फर्म बिलीवर ऑफ यू नो डॉक्यूमेंटिंग योर प्रोसेस, सुमिता इधर है, शी इज अ प्रोसेस एक्सपर्ट, शी विल एग्री विद मी दैट एवरीथिंग यू राइट डाउन, जैसे मैंने ये भी लिख लिए हैं कि इंगेज कैसे करूंगा यू नो लोगों को, ये वर्ड भी लिखे हुए हैं कि कई बार ध्यान नहीं आता, इधर देखता हूँ अच्छा दिस इज ऑसम, कहीं ना कहीं फंसा देता हूँ, माइंड इज ब्लास्टेड, टाइप MIB इन द कमेंट बॉक्स, तो कुछ तो नेचुरल आ जाते हैं, कुछ इसमें से देख के याद आ जाते हैं नकल करके। दूसरा, मेरा जितना भी कंटेंट है अलग वो स्लाइड्स के ऊपर है, लेकिन ये सारे बुलेट पॉइंट यहाँ पे सामने पड़े रहते हैं ताकि कहीं कुछ भूल जाओ तो मुझे वो याद आ जाए, और सारा कुछ प्रोसेस आपने क्या क्या करना है, मार्केटिंग क्या करनी है, टारगेट ऑडियंस क्या होगा, कवर क्या करोगे, निश क्या है, माइक्रो निश क्या है, बेनिफिट क्या है, ऑल दोस थिंग्स नीड टू बी रिटन डाउन। Now, which webinar platform? काफी रिसर्च की हमने पिछले 1.5-2 महीने के अंदर, तो Zoom से अच्छा कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। अगर आपका शुरू में 3-4 महीने, 6 महीने या हमेशा के लिए ऑडियंस साइज 500 तक है,
तब तक ये बहुत बढ़िया है। इन्होंने बिल्कुल आईफोन की तरह इतना सिंपल किया, वन पेज में आप इवेंट क्रिएट करो, एक इनका ट्रेनिंग आधे घंटे का उसके ऊपर होता है, वो अटेंड करो और एक दो बार प्रैक्टिस में यू विल बिकम मास्टर ऑफ इट। वेरी रोबस्ट प्लेटफॉर्म, वेयर एज वेबिनार जैम फॉर लार्ज वॉल्यूम इज वेरी वेरी कॉस्ट इफेक्टिव। सो आपके बजट में क्या फिट आ रहा है, आप जो लोग क्या गूगल मीट करो, वेबएक्स करो, ये सब एकदम घटिया फ्री के प्लेटफॉर्म है। अपने ऑफिस की मीटिंग के लिए ठीक है, बट इफ यू आर यूजिंग इट कमर्शियली पे फॉर इट, फिर ये एकदम एकदम बेकार है। यू नो, कभी वो पीपीटी शेयर नहीं करने देगा, कभी कहीं अटक जाएगा, कभी कहीं अटकेगा, मेल्स नहीं जाएंगी उसमें से। हाँ, एक और चीज, ये मीटिंग मोड में जूम में मेल्स नहीं जाती है, इसमें से आपको मैनुअल करनी पड़ती है। वेयर एज वेबिनार मोड में तीन मेल जाती है, चार मेल, पहली जाती है रजिस्ट्रेशन की, दूसरी जाती है एक दिन पहले के रिमाइंडर की, तीसरी जाती है एक घंटा रिमाइंडर की, चौथी जाती है थैंक यू मैसेज फॉर अटेंडिंग, पांचवी जाती है एंड नाउ कमिंग टू द मार्केटिंग पार्ट। कई लोग लैंडिंग पेज से करते हैं, टॉपिक क्या है, स्पीकर इंफॉर्मेशन, डेट एंड टाइम, व्हाट अटेंडीज विल लर्न, प्रमोट योर वेबिनार ऑन सोशल मीडिया। नाउ जितना तो आप थोड़े बहुत करने हैं तो आपके नेटवर्क से आ जाएंगे, लिंक्डइन से आ जाएंगे, फेसबुक से आ जाएंगे, अदरवाइज एडवर्टाइजमेंट करना पड़ेगा। और आज की तारीख में मेरा रेशियो ये है कि आई एम स्पेंडिंग 16,000 रुपीज एंड अर्निंग उसको माइनस करके इज 50,000 टू 75,000 रुपीज एवरी डे ऑन ए स्मॉल स्केल। So what is webinar landing page? Landing page is like your mini website. तो आपने जैसे no cost marketing में उसका एक पेज ही बना लो। अच्छा। You know, उस पेज के ऊपर जाए हर कोई, और नए लोगों के लिए ज्यादा relevant है, जिनका जो कह रहे थे कि आपके जैसे branding नहीं है, दो साल लग जाएगा वैसा strong होने में, तो हाँ। आप एक landing page बना लेंगे जहां पर ad से बंदा direct registration के बजाय, और दिस इज मोर रिलेवेंट ऑल्सो वेयर यू आर चार्जिंग सम मनी, फ्री में तो कहीं भी कोई आ जाता है, दिस इज नो एंट्री बैरियर। लेकिन अगर आप लैंडिंग पेज पे ले जाते हैं तो अच्छा है, उसको पूरी यू नो एक पेज डाउन करते देखता रहता है कि क्या क्या बेनिफिट है, डिटेल में 10-15 बेनिफिट लिखे, आपने क्या सीखोगे, क्या प्रॉब्लम यू आर सॉल्विंग, देन दे आर टेस्टिमोनियल, लोगों ने अटेंड किया है, उनके टेक्स्ट में भी टेस्टिमोनियल है, यूट्यूब का वीडियो लिंक भी है, all those things information. Now if you see any advertisement for webinar, so lot of time it will take you to a website which is a landing page. So, उसमें क्या होता है कि जैसे suresmansharamani.com है, ये technology वाले लोग समझ पाएंगे, /no-cost-marketing, तो उसमें ही एक landing page वो अलग से create कर देंगे और मैं उसका link डालूंगा, जहां भी के, you know, to register click here they will go to suresmansharamani.com/no-cost-marketing, तो वो वही खुलेगा सामने, बाकी की वेबसाइट नहीं खुलेगी। उसमें चार फील्ड होंगे, बंदा रजिस्टर करेगा, उसको ऑटोमेटेड सिस्टम से एक मेल चली जाएगी, उसको भी इंटीग्रेट किया जा सकता है कि थैंक यू फॉर रजिस्टरिंग, हियर इज योर जूम लिंक, और ये टाइम है और ये डेट है। इसके जैसे फेसबुक पे आता है वैसे ना, लाइक रजिस्टर हियर। विपुल, एवरी वेबिनार के लिए लैंडिंग पेज अलग होगा, पर मैंने इसको शॉर्टकट किया हुआ, मैंने अभी तक लैंडिंग पेज नहीं बनाया, मैं सीधा उसको कन्वर्जन पे लेके आ रहा हूँ क्योंकि फ्री कर रहा हूँ, टॉपिक बड़ा अट्रैक्टिव है और मेरी पर्सनालिटी भी बड़ी अट्रैक्टिव है, अगर आप लोग माने, तो लोग फोटो देख के आ जाते हैं। वो मुकेश पांडे है यहाँ, मुकेश पांडे मेरे ऑन द स्टेज में आया था, तो मुकेश जी है, मुकेश अपनी स्टोरी बताना, तो 2 बजे सोया था, क्या हुआ था, फेस देख के आया था? सर मैं तो मतलब मेरा मंथ एंड निपटा था, एंड आई वाज गोइंग थ्रू फेसबुक, तो आपका फोटो इट वाज सो मतलब अट्रैक्टिंग कि मैंने ऑन द स्टेज के लिए एनरोल कर दिया था, और रात को 2 बजे आने के बाद अर्ली मॉर्निंग मेरे को 8 बजे आपके पास स्टेशन पहुंचना था, लेकिन किसी तरीके से समहाउ लगा कि नहीं यार इनसे मिलना है एक बार पर्सनली, तो आई केम अक्रॉस वो होटल क्राउन प्लाजा अपना ओखला में, एंड उससे जब से तब से जुड़ा हूँ, तो मतलब I'm not leaving any opportunity to learn from you. And Shreyasi is, I did 1-to-1 with her and Dr. Bharati, her mother. So she also made this comment कि मैंने देखा कि ऐसा body language तगड़ा है, ये webinar attend करना है।
यू नो पावरफुल बॉडी लैंग्वेज बड़ा अट्रैक्ट कर रहा था सर तजुर्बा वर्ड भी बहुत यस यस दैट्स ट्रू है ना आई वांट टू ऐड वन थिंग हियर सर हां सर मैंने आपका लिंक्डइन पे देखा था और मुझे लगा सर बड़े हाईफाई और बड़े ऐसे स्मार्ट है आई टुक इन सच अ पोजीशन एंड शशांक इनवाइटेड मी फॉर तजुर्बा अग्नि इन नोएडा लॉन्च एंड आई सॉ दैट यू वर विद इन द क्राउड एंड रोमिंग फ्रीली विद अस and you were so accessible and nice not against anything but other platforms and other meetings I have seen leaders are not there ads are not there so kai bar hota hai so other platforms but you were so accessible so it was very nice right now let me Yogesh here one thing that stands out in your approach is that your focus is not on making money but giving value yes तो ये चीज जो होती है एक एंटरप्रेन्योर को सीखनी पड़ती है टाइम लगता है कि पैसे कन्वर्जन पर तो नहीं ध्यान है लेकिन देने पर ध्यान है ये बहुत सो वैल्यू देंगे मनी द बाय प्रोडक्ट तो वो जब तक मन में वो विश्वास और ऑथेंटिसिटी नहीं आएगी कि मुझे 10 टाइम वैल्यू देनी है पैसा तो आएगा ही आएगा वंडरफुल यू नो 4-6 लोग इस कोर्स में ऐसे भी आए मैंने ट्रैक नहीं किया है जिनको पास पैसे नहीं थे मैंने कहा चलो 1000-1000 करके दे देना पर फिर मुझे लगा कि ट्रैक करना मुश्किल होएगा तो मैंने बंद कर दिया मेरे लिए काम बढ़ा था काफी बट मेरे को उस चीज की लालच नहीं होती पर फ्री दूंगा तो वैल्यू नहीं करेंगे लोग ये भी मुझे पता लग गया तो वर्क ऑन योर इमेज नाउ आई वाज कमिंग टू दिस के व्हाई पीपल गेट अट्रैक्टेड टू यू नो माय पर्सनालिटी इज नंबर वन वी आर ऑलवेज स्माइल स्माइलिंग फेस इज ऑलवेज गुड पीपल लव इट I'm taking the rights from everyone to unmute. नहीं तो खत्म नहीं होगा एंड देन थोड़ी देर में दे दूंगा क्यू एंड ए सेक्शन में लेट मी कवर दिस अप तो यू नो अगर आप कुछ पैसे खर्च सकते हो तो हायर इमेज कंसल्टेंट इट विल हेल्प यू अ लॉट पीपल मेक देयर डिसीजन सबकॉन्शियसली इन 7 seconds whether they like you or not. So create that liking and they will give you a lot of dressings. If you can't spend that money, then buy some books and see some videos on YouTube. So that is very important part of your personality that how you create your image and personality. बाकी मैं no cost में सारा cover करता हूँ your LinkedIn and your Facebook. सिर्फ 2 साल का काम है. Time गुजरते पता नहीं लगेगा. अगर 2 साल पहले नहीं किया है तो आज से शुरू कर दो. ऐसा power profile बनने में देर नहीं लगेगी. If you follow certain ethics and principles. क्योंकि जब आपके webinar होने शुरू हो गए, success stories हो गई, आपने value दे दी, तो वो testimonially तो आपके profile को तगड़ा करेंगे. मैं कोई हार्वर्ड का पढ़ा हुआ नहीं हूँ जिससे मेरे को बहुत बड़ा हो गया ये आप ही लोग के टेस्टिमोनियल वहां पे हैं जो प्रोफाइल को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं प्रमोट योर वेबिनार वाया ईमेल तो अब जो मेरे पास डेटा आ गया है 25-30 हजार लोगों का तो उनको ईमेल मार्केटिंग भी होगा नए नए वेबिनार नए नए प्रोडक्ट दिए जाएंगे व्हाट्सएप का भी मैंने ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर लिया है जिसमें डेली जो रजिस्ट्रेशन आ रही है उनको व्हाट्सएप भी जा रहे हैं व्हाट्सएप इज स्ट्रॉन्ग मीडियम तो उसको 1000, 1200, 1500 व्हाट्सएप भेजे जा सकते हैं नॉन क्राउड को तो वो नॉन क्राउड आपका रिपोर्ट स्पैम नहीं करता सिम ब्लॉक नहीं होता है अदरवाइज फिर मार्केट से आपको उन मार्केटिंग वालों से कांटेक्ट करना पड़ता है 25 पैसे पर व्हाट्सएप लगते हैं जिसमें आप वीडियो और इमेज भेज सकते हो व्हाट्सएप पे तो डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स डेटा अच्छा है आपके पास तो व्हाट्सएप करें ईमेल करें फेसबुक एड ये तीन मीडियम है वेबिनार पे क्राउड लाने का जिन लोगों ने सवाल पूछा था हाउ टू ब्रिंग सो फर्स्ट वेबिनार योर नेटवर्क बाद में आपको आरओआई निकालना पड़ेगा कि अगर मैं इतना खर्च कर रहा हूँ तो मुझे उसका 10x रिटर्न 5x रिटर्न 6x रिटर्न जहां आपका पैरामीटर हो या इतने क्लाइंट इतनी लीड मिल रही है इज इट वर्थ इट और नॉट दैट यू विल हैव टू डू योर ओन रिसर्च सो देयर आर सर्टेन टिप्स फॉर वेबिनार होस्ट स्टार्ट ऑन टाइम सो आज जैसे 6:29 मैंने बोला मेरे वेबिनार कभी लेट नहीं होते मैंने एक 4 मिनट का अपना वीडियो बनाया हुआ है जो वेबिनार से पहले प्ले होता है तो वो मैं 6:28 पे शुरू कर देता हूँ और 4 मिनट चलता है 6:32 पे मैं लाइव आ जाता हूँ सामने लोगों के तो उसमें थोड़े मेरे क्लिप्स हैं इधर उधर के मैं कहाँ पे यू नो लाइव ट्रेनिंग करता था टेस्टिमोनियल है प्रिपरेशन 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 जितनी प्रिपरेशन जाए उतनी कम है इसके अंदर सेट द कॉन्टेक्स्ट नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ये सब लोग नोट कर रहे कि जब आप लाइव ट्रेनिंग कर रहे हो या आप वेबिनार कर रहे हो सेटिंग अप द कॉन्टेक्स्ट इज मोर इंपॉर्टेंट देन कंटेंट जैसे ये कप है दिस कप इज कॉन्टेक्स्ट
इसके अंदर जो चाय है वो कंटेंट है, अगर इसमें क्रैक आ गया तो चाय लीक हो जाएगी। तो सेटिंग अप द कंटेक्स्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपने जब शुरू किया तो आपने उसके अंदर क्या सीखोगे। आज आज दो घंटे का वेबिनार है, डेढ़ घंटे का वेबिनार है, व्हाट ऑल आई एम गोइंग टू कवर। जिन लोगों के पास अगर बीच में कुछ और अपॉइंटमेंट है तो अभी छोड़ जाओ, थोड़ी सी धमकी भी देता हूँ मैं शुरू करता हूँ। इफ यू हैव एनी अदर थिंग टू अटेंड लीव राइट नाउ, क्योंकि मैं बहुत सारे गोल्डन नगेट शेयर करूंगा आखिरी तक। अगर मिस कर दोगे तो ना इधर के रहोगे ना उधर के रहोगे, तो या तो इधर रहो या दूसरा कोई अटेंड करना है उधर जाओ। तो सेटिंग अप द कॉन्टेक्स्ट इन द फर्स्ट 5 मिनट्स, अर्निंग द राइट, टेलिंग अबाउट माई सेल्फ, सो आई आस्क परमिशन। नहीं तो लोग कहते ब्रैग कर रहा है, यू नो, अगर आप स्ट्रेट अवे बताना शुरू करोगे, यार छोड़ो ना हमें तुम्हारी कहानी में इंटरेस्ट नहीं है, काम की बात बता, नो कॉस्ट मार्केटिंग के लिए बुलाया है बताओ। तो व्हेन यू आस्क देयर परमिशन, जैसे मैंने अभी कोर्स बेचा, मैंने परमिशन लिया, डू आई हैव योर परमिशन टू टेल अबाउट दिस, तो उसके बाद वो बैरियर एक खत्म हो जाता है, यार हमने ही तो हाँ बोला, बताओ अभी हम कैसे बुरा माने। एंगेज, सो एंगेजमेंट का मैंने ये तरीके बता दिए वेबिनार मोड में। यू आस्क इन द लाइव मोड, हम बहुत सारे क्वेश्चन पूछते रहते थे, शेयर व्हाट इज द वन गुड थिंग यू लर्न अबाउट इट, सो ऑल दीज आर एंगेजमेंट। इन वेबिनार मोड यू आस्क देम टू कीप कमेंटिंग, ये रुकना नहीं है, एवरी 5 मिनट यू हैव टू आस्क देम टू डू सम कमेंट। 5 मिनट से ज्यादा हुए नहीं उनका अटेंशन जाएगा, फिर वो व्हाट्सएप चेक करेंगे, कुछ ना कुछ चेक करेंगे। तो कंटेंट हैज टू बी वेरी स्ट्रॉन्ग, एनर्जी गुड, स्माइल एंड कीप एंगेजिंग, कीप आस्किंग, टाइप यस इन द कमेंट बॉक्स, टाइप दिस इन द कमेंट बॉक्स, टाइप दिस इन द कमेंट बॉक्स, हु आर इन द जॉब, टाइप आई एम इन द कमेंट बॉक्स, हाउ मेनी ऑफ यू पोस्ट ऑन द लिंक्डइन, आई पोस्ट, हाउ मेनी ऑफ यू आई डू, लगाते रहो, लिखते रहो, प्रॉमिस लेते रहो, कुछ ना कुछ उनके उनको बोलते रहना है कि भाई टाइप करो वहां पर। थोड़ी बहुत गलतियां होंगी, दैट इज ओके, इट्स ऑल लर्निंग प्रोसेस, जर्नी है। एक दो लोग मैंने देखा उनका कन्वर्जन नहीं हुआ तो 2 वेबिनार करके बैठ गए, मैं बोला बैठो नहीं यार, शुरू हुए हो तुम अभी, तो कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है भाई, चालू रखो काम को, यू नो बिजनेस एक दिन में नहीं चलता, अगर आप एकदम नए इसमें आए हो तो एक दिन में नहीं चलेगा, दैट्स ओके। आप अपने बिजनेस को याद करो, जब शुरू किया था तो एकदम नहीं चला था, तो ये भी वही जर्नी है, एकदम से नहीं चलेगा, बट दिस इज क्विकर। और बहुत बड़ा एडवांटेज, ज्योग्राफी खत्म हो गया, आज आप कितने दूसरे दूसरे शहरों से लोग यहाँ बैठे हुए और रात को 11 बजे तक। Q&A section, if you want to keep, it's also one part of the engagement. Call to action now. Last part aata aapka, call to action in all digital media, everything. What is your call to action? You want them to, contact you for their business, or you want to sell the next course? Ye dono call to action. To mera, jab main apni baat karun, to mera jab call to action section aata hai, उसकी प्रिपरेशन मैं कैसे करता हूँ, इट शुड बी वेरी क्लियर, इजी टू यूज, इधर सेव टाइम और सेव मनी, इट्स ए ग्रेट डील, दे विल नॉट गेट एनीवेयर। तो मैं जब लास्ट में आके बताता हूँ, अभी मैं ये स्लाइड दिखा लूँ आपको, पूरा उसका सिस्टम बताता हूँ, व्हाट प्रॉब्लम्स यू आर सॉल्विंग, इट्स ओनली अवेलेबल ड्यूरिंग द वेबिनार प्रमोशन, इफ दे वेट दे विल मिस आउट कंप्लीटली। इस पोर्शन के लिए कॉल टू एक्शन के लिए आई विल टेक यू टू द माय सेलिंग स्लाइड्स ऑन कॉल नो कॉस्ट मार्केटिंग, मैं आपको वहां लेके चलूंगा अभी, फिर आप कोरिलेट कर पाओगे कि हाउ आई डू इट, इज इजी टू बाय। तो उसमें क्या है कि मैं ऑप्शन देता हूं कि आप क्रेडिट कार्ड, बहुत सारे ट्रेनर सिर्फ क्रेडिट कार्ड लिंक देते हैं, लेकिन मेरा वेबिनार में उनको क्रेडिट कार्ड है, गूगल पे है, पेटीएम है, बैंक डिटेल है, और बहुत लोगों को अच्छा लगता है कि मैं बोलता हूँ अभी मैं लाइव हूँ, व्हाट्सएप पे आप मेरे को मैसेज करो, मैं आपको ये लिंक सारे भेज दूंगा, तो आप इसमें से यू नो यू कैन पे डायरेक्टली टू द बैंक, पेटीएम और व्हाटएवर यू वांट टू डू। तो उतने ही लोगों का मेरे को मैसेज आता है जो इंटरेस्टेड है, मेरा कन्वर्जन फिर 100% होता है, 15 मैसेज आते हैं तो 15 लोग पेमेंट करते हैं। तो मेक इट वेरी इजी फॉर देम, गिव देम 4-5 ऑप्शंस, खाली क्रेडिट कार्ड नहीं है, कई लोग के पास क्रेडिट कार्ड नहीं है, किसी के पास पेटीएम है, किसी गूगल पे है, कोई को डायरेक्ट पैसे देने हैं बैंक में। So follow up with person, sending them additional content. जैसे मैंने बताया 4 मेल जाते हैं जिन्होंने अटेंड किया, थैंक यू, जो नहीं आए उनको अगला लिंक जाता है, जो चले गए उनको भी अगला लिंक जाता है, सारी रिपोर्ट मिलती है वेबिनार से। People who converted now they become part of the game changers and you all are sitting here. So track your results, how many people registered, these are easy part, available on Zoom also, available on
वेबिनार देम एवरी प्लेटफॉर्म इज गॉट दीज एनालिटिक्स. हर एक बंदे का हमें रिपोर्ट मिलता है पीछे से जाके कितने मिनट कितने सेकंड वो वेबिनार में रहा. बहुत सारे एनालिटिक्स उससे निकलते हैं कितने सेक्शन कौन सा सेक्शन इंपॉर्टेंट है जहां मैक्सिमम लोग रहे और उसके बाद चले गए. तो जूम वर्सेस यू नो मैंने आपको बता दिया कि जूम में मीटिंग मोड इज बेस्ट टू कंडक्ट द प्रोफेशनल मीटिंग जो आपकी अपनी हो रही है. प्री रजिस्ट्रेशन फीचर अवेलेबल है मीटिंग मोड में पेड में, फ्री में नहीं देता. रिकॉर्डिंग ऑन क्लाउड और कंप्यूटर दोनों में कर सकते हैं, उनके सर्वर पे भी कर सकते हैं यहाँ भी कर सकते हैं. ऑडियो एंड वीडियो क्वालिटी वेरी रोबस्ट. इनिशियल प्लान मीटिंग मोड का है $15 100 पार्टिसिपेंट तक इनका. अबव 100 पार्टिसिपेंट ये बड़ा महंगा हो जाता है. अभी मैं दे रहा हूँ जो मैंने 100 से ऊपर लोग यहाँ हो गए तो $199 पर मंथ $200 ₹15,000 दे रहा हूँ और 300 पार्टिसिपेंट इसमें मैं ले सकता हूँ. सो दिस इज द जूम मीटिंग मोड. It's secure now, so nothing to worry on that front. तीन ऑटोमेटेड 5-6 ईमेल है एक्चुअली ऑटोमेटेड. बहुत सारे एडवांस फीचर हैं और मीटिंग मोड का जो है वेबिनार मोड का नाउ $40 पर मंथ अप टू 100 पार्टिसिपेंट $40. अब मैं दे रहा हूँ $140 फॉर 500 पार्टिसिपेंट. लेकिन जहां ये 1000 पे जाते हैं तो 340 और $2,500 है 5,000 के लिए पर मंथ. वहां मैं $999 दे रहा हूँ साल भर के लिए. तो वेबिनार जैम का फीचर जो प्रोफेशनल है वो 699 जो मिडिल बी पार्ट मैंने बताया 2000 का विच इज वेरी वेरी यूजफुल. साल भर में कितना लगा $700 साल का हिसाब लगा दो तो यू नो $50 $60 महीना 2000 पार्टिसिपेंट. तो दिस इज अमेजिंग अगर इसका थोड़ा सा आदमी कॉम्प्लेक्सिटी को झेल ले. तो नाउ अर्निंग थ्रू वेबिनार आपका रेवेन्यू गोल होना बहुत जरूरी है. जैसे मैंने इस पे लिखा कि मुझे 10 लाख तो कमाने हैं जून में, मई में अचीव हो गया. तो दैट विदाउट गोल आपको कोई कोच कभी भी नहीं बताएगा कि गोल के बगैर जिंदगी में कभी चलना चाहिए. ऑलवेज हैव योर गोल और रिटन गोल और सामने होना चाहिए सुबह उठते हुए और रात को सोते हुए. आधा काम वही हो जाता है जिंदगी का. पोजिशनिंग क्या है आपकी, सेल्स में आप बनना चाहते हो, आप पब्लिक स्पीकिंग में बनना चाहते हो, आप प्रॉफिट मैक्सिमाइजर डबल योर प्रॉफिट में बनना चाहते हो, आप टेक्नोलॉजी में पोजीशन लेना चाहते हो, टेक्नोलॉजी के जरिए अपने प्रॉफिट डबल कैसे करो जैसे अरुण मिश्रा या गौतम का पर्पज हो सकता है कि अगर उसको केटरिंग का ही करना है तो उसके बारे में ही किसी तरह का वो कोर्स डेवलप कर सकता है कि उसको उसके क्लाइंट मिले, या एंटरप्रेन्योरशिप पे करे और जब ब्रांड बन जाए पीपल नो इज ए गुड केटरर पीपल कैन कम टू हिम फॉर केटरिंग. व्हाट इज योर निश, योर माइक्रो निश एंड योर टैगलाइन. तो टैगलाइन इज यू नो थ्री सीक्रेट्स बहुत अट्रैक्टिव होता है. तो हर चीज का थ्री सीक्रेट्स ऑफ डबलिंग योर प्रॉफिट, थ्री सीक्रेट्स ऑफ रिवर्सिंग योर डायबिटीज, थ्री सीक्रेट्स ऑफ यू नो अवॉइडिंग नी सर्जरी. दिस इज वेरी अट्रैक्टिव, वेरी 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 यू नो तीन वर्ड का और तीन सीक्रेट कॉम्बिनेशन ऑफ दैट इज वेरी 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 अप्रोप्रिएट योर टैगलाइन एंड नेम ऑफ द टॉपिक. योर टारगेट मार्केट टू डिफाइन वेरी बेनिफिट्स क्या होने हैं क्लाइंट के, इसके ऊपर आपने सबसे ज्यादा ध्यान देना है. पर्सनल वेबसाइट लैंडिंग पेज, एक वेबसाइट अपना लोग पीपल विल विजिट योर लिंक्डइन योर फेसबुक पेज और ये वेबसाइट और लैंडिंग पेज, ये तीन चीज होना बहुत जरूरी है बिफोर यू यू नो जंप इनटू दिस फील्ड. अपने सोचो कि मैं पर्सनल ब्रांडिंग करूं ही नहीं, कुछ हो ही नहीं ना मेरा पेज हो, देन यू डोंट एग्जिस्ट, डोंट इवन ट्राई दैट. If you are not existing on this platform, you don't exist. So here is the funnel. पहला free webinar 90 minutes. इसको जितना मर्जी इधर उधर try कर लो, लोग कहते हैं ₹500 ले लूँ, free क्यों करूँ? You are sure shot failure के ऊपर जा रहे हैं. ये proven method है, दुनिया का बड़े बड़े trainer का proven method है कि पहला 90 minutes free दो, उसमें value दो, trust बनाओ, लोगों को कोई barrier नहीं है कि पैसे दे रहा हूँ अच्छा लगेगा बुरा लगेगा ठीक होगा नहीं होगा. So here people come. Trust banta hai, and then you get your paid clients from there. Entry level course value $9,999, offer price jaise maine shuru kiya tha 5000 mein abhi 6000 hai. So and bonuses dene 10x value. Abhi main ye jo de raha hu ye bhi part of bonus hai. Book writing is a bonus, high ticket closer bonus, nahi to NLP sikha ke main khatam kar sakta tha, but lot of bonuses, wo 10 guna value ke bonus aapko dene hi dene hai. Second level course $29.99, which I am avoiding. I am not going to that. I am going straight to the gold level. So this is profit maximizer, jiska 5 lakh value jo aap 50,000 mein doge.
So this is the funnel we make. And then one-to-one coaching, 1 lakh rupees per month. जो भी इसमें से थोड़े बहुत लोग आएंगे, 5-6 लोग आते हैं, that's okay. उतने मेरे पास LinkedIn से भी आते रहते हैं, इसमें से भी आएंगे और आसानी से आएंगे आगे. And keep your clients for life. Make sure they are very, very successful and make lot of money. That should be your goal. A client आ गया है तो अभी जिंदगी भर इधर रहने का है मेरे साथ. You know, जब उसका पूरा आपने सब कुछ सिखा दिया, सारे courses कर लिए, so that client will be your brand ambassador, will bring you 100 more clients. तो जाने नहीं देना है क्लाइंट को, अपने दिल के पास रखना है. वो जो यू नो कष्ट दे दे के मारो वाली बात नहीं करनी है. तो गिव लॉट्स ऑफ वैल्यू इन योर फ्री वेबिनार, बिल्ड ट्रस्ट, पेंट द पिक्चर. इफ देयर इज अ स्पेलिंग एरर जल्दी में फॉरगेट इट. यस सेट्स. नाउ यस सेट्स क्या होता है ट्रेनर्स में, वेरी इंपॉर्टेंट. वी से हाउ मेनी ऑफ यू गॉट वैल्यू टुडे, वी हाउ मेनी ऑफ यू वुड लाइक टू अर्न सेल्स, learn sales technique, me. So these are called yes sets. So before you offer anything, 2, 3, 4 aapne yes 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 kara liye. To wo jo Rajesh Khanna ka gana tha na, baagon mein bahar hai, hai kaliyon pe nikhar hai, hai to tumko mujhse pyar hai, nana hai nana nana. To aapko value mili, ha aap sales seekhna chahte ho, ha aap apna profit 10 guna karna chahte ho, ha to mera course karoge, ha chalo paise do, right? So this is called yes set. Your testimonials. Now implications ka main abhi aapko example deta hu ki how I use implication in my no cost marketing. And give irresistible offer, 10x value, buy one get one free jo main deta hu. Itni irresistible kar diya abhi maine usko ki 6000 price badhaiye lekin ek ke sath ek free kar diya. Abhi hai kya mere samne 300 baithe ho ya 3000 baithe ho, main to 2 ghante hi bol raha hu aur mujhe koi farak pad raha hai. तो भाई टिकट साइज 1000 बढ़ गई और बंदे को वैल्यू मिल गई. किसी ने भारती ने श्रेयासी को भी साथ ले लिया, चलो दो जने हो गए. किसी का पार्टनर कुवैत से कर रहा है, किसी का सिंगापुर से कर रहा है, I'm okay with that. मेरा तो मेहनत वही लग रहा है. कोई होटल का तो खर्चा है नहीं कि मैं नहीं दे सकता, है ना, कि मुझे डिनर के या लंच के 1500 पर प्लेट देने हैं. इधर इज ऑल डिजिटल, सो वी कैन गिव दिस ऑफर. रीजन फॉर द ऑफर, मैं क्यों सस्ता कर रहा हूँ, यू नो यू कैन गिव. I want to give a lot of benefits. COVID time है, तकलीफ है लोगों के पैसे की, इसके लिए मैं इतना सस्ता दे रहा हूँ. I want to create a lot of value. Limitations कई बार बड़ी काम करती है कि 1+1 खाली पहले 10 लोगों को 20 लोगों को दूंगा. So this is another sales technique which was in small ticket size works very well. कि only ये real estate में पहले बहुत चलता था कि 1 बजे तक जिनका फॉर्म आ गया उनको ये प्राइस मिलेगी, शाम को 500 रुपए पर स्क्वायर मीटर या स्क्वायर फीट बढ़ रही है. क्यों संजीव? तो भागते थे चेक इनके पास, लोग रख के जाते थे ब्लैंक, यार मेरा लगा देना, मेरा मिन्नते करते थे भाई चेक लगा दो, हमने 2010 में वो टाइम देखा हुआ है. तो क्रेडिट कार्ड पेमेंट लिंक, गूगल पे, पेटीएम, NEFT, 4 ऑप्शन आपने देने. और दिस इज आई एम शोइंग यू 20 मई को 844 रजिस्ट्रेशन एट 11 रुपए 33 पैसे, 13 मई 760, 14 मई 1333. ये हमने एक ट्राई किया था जिसमें हमने ऑडियंस थोड़ा खोल दिया था कि कोई भी आ जाए इंडिया से, हमने कोई टारगेट नहीं रखा. तो उसका नतीजा ये हुआ कि 6 रुपए 62 पैसे पर कन्वर्जन आया, 1709 लोग आए. लेकिन वो दिन मेरी सबसे कम रेवेन्यू हुआ क्योंकि स्टूडेंट ज्यादा आए और बहुत से ऐसे लोग आए जो रिलेवेंट नहीं थे, जिनकी जेब में 5-6 हजार रुपए नहीं थे. तो वो टारगेट जब हमने रिफाइन किया तो हम टारगेट अब किनको करते हैं, पीपल हु यू नो वॉच टोनी रॉबिन्स, पीपल हु आर इंटरेस्टेड इन लर्निंग एंड डेवलपमेंट, पीपल हु आर इंटरेस्टेड इन सेलिंग, सो ऑल दोस यू नो पीपल हु बाय ऑनलाइन लॉट ऑफ स्टफ, सो दे आर वेरी easy with their credit card. उनको देर नहीं लगती, फटाफट ऑनलाइन खरीद लिया, क्रेडिट कार्ड निकाला. तो ऑल दोस फेसबुक गिव्स यू लॉट्स एंड लॉट ऑफ इंटरेस्ट ऑप्शन. आप बिल्कुल टारगेट एरिया वाइज के, गुड़गांव के 3 किलोमीटर में ही लोग चाहिए, गुड़गांव में जो यू नो जिनके बिजनेसेस इतने से ऊपर है वही लोग चाहिए, या जो गोल्फ खेलते हैं वही चाहिए, या जो आईफोन यूजर है हाई मॉडल आईफोन 11 के लेने वाले हैं उनको ही दिखाना है, फेसबुक उनको ही ऐड दिखाना. और फेसबुक का एडवांटेज एक और हो गया है कि बहुत से यंग लोग दूर हट गए इससे, वो इंस्टाग्राम चले गए, तो ये सेम एड इंस्टाग्राम पे भी दिखती है. तो यूज दैट. तो ऑलवेज आस्क फॉर परमिशन टू गिव माय ऑफर, ऑलवेज आस्क, राइट.